हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हलवा। ये हमने 5 किलो गाजर ली हैं, कुछ पतीले में चढ़ा दी हैं और कुछ ये हैं। इनको हमने धोकर, छील कर, धोकर और कद्दूकस कर लिया है। और अब हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हलवा। इसको हमने पतीले में चढ़ा दिया है। बाकी ये रही थोड़ी सी ये बची है, इनको भी डाल देंगे हम। अब इसमें हम डालेंगे 2 फुल क्रीम। इसमें से हम काजू हैं, ये बताएँ। इसमें अब हम ड्राई फ्रूट डालें। किशमिश हम थोड़ी देर बाद डालेंगे। खोआ है और ये घी है। चीज़
हलवा बनके तैयार हो चुका है। अब गैस को कर देंगे हम बंद और इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करना, सब्सक्राइब करना और साथ में एक छोटी सी बेल आइकन है उसे प्रेस करना।